أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يعتذرون إليكم إذا رجعتم إليهم قل لا تعتذروا لن نؤمن لكم قد نبأنا الله من أخباركم وسيرى الله عملكم ورسوله ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون اللهم انفعني بما علمتني وعلمني ما ينفعني وزدني علما والحمد لله على كل حال محترم معزز بزرگان دین نوجوانان اسلام ملت اسلامیہ کی ماں اور بہنوں اللہ تبارک و تعالیٰ کا فضل ہے اللہ تعالیٰ کا شکر ہے اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمیں قرآن مجید کی مختصر تفسیر کرنے کا موقع دیا ہے آج الحمدللہ اسی کے فضل سے اسی کے کرم سے گیارہویں پارے کی مختصر تفسیر کرنے کے لیے میں آپ کے سامنے حاضر ہوا ہوں. معزز دوستوں اور بزرگوں, گیارہویں پارے کا نام ہے یعتذرون اور اس کا ترجمہ ہوتا ہے عذر پیش کرنا, ایکسکیوز چاہنا. اور یہ شروع کی جو تین آیتیں ہیں انشاءاللہ تبارک و تعالی مختصر تفسیر میں تو میں کہوں گا ہی, ابھی میں آپ کے سامنے ایک بات کہہ دیتا ہوں, منافقین کے بارے میں نازل ہوئی ہیں. پہلا جو عنوان ہے یعتذرون کا منافقین کے بارے میں, اس پارے کے اندر مکمل 150 آیتیں موجود ہیں, تین سورتیں اس پارے کا حصہ ہیں, دو سورتوں کی کچھ آیتیں موجود ہیں, ایک سورہ توبہ کی تھی اس پر 6 آیتیں, سورہ یونس مکمل پوری سورت 109 آیتوں کی الحمدللہ پارہ نمبر 11 میں موجود ہے, اور سورہ ہود کی صرف 5 آیتیں پارہ نمبر 11 میں ہیں اور باقی ساری آیتیں پارہ نمبر 12 میں موجود ہیں. اس طریقے سے اس پارے کے اندر 150 آیتیں الحمدللہ اس پورے پارے کے اندر موجود ہیں. جہاں تک سرسری طور پر عناوین کا سوال ہے, پہلا عنوان شروع کی تین آیتیں بلکہ تقریباً تین آیتیں ان منافقین کے بارے میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے اتارا ہے جو جنگ تبوک کے اندر نہیں آئے تھے, اور واپسی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم واپس آنے کے بعد جنہوں نے آ کر عذر لنگ پیش کیا, جھوٹے جھوٹے عذر پیش کرنے لگے, انہی کے بارے میں پہلی آیت اتری ہے. یعتذرون الیکم, وہ تمہارے سامنے آ کر عذر پیش کریں گے, اذا رجعتم الیہم, جب تم ان کی طرف پلٹ کر کے جاؤ گے. قل لا تعتذروا, آپ کہہ دیجئے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم, لا تعتذروا, عذر پیش مت کرو. لن نؤمن لکم, ہم تمہارا یقین نہیں کریں گے. قد نبأنا اللہ من اخبارکم, اللہ تبارک و تعالی نے تمہاری خبروں کے بارے میں ہمیں بتا دیا ہے. وسیر اللہ عملکم ورسولہ, ان قریب اللہ تبارک و تعالی تمہارا عمل دیکھ لے گا اور اس کے رسول بھی دیکھ لیں گے. ثم تردون الى عالم الغیب والشهادہ, پھر تم لوٹائے جاؤ گے اس اللہ کی طرف جو غیب کو بھی جانتا ہے اور حاضر کو بھی جانتا ہے. فینبئکم بما کنتم تعملون, پھر وہ تمہیں خبر کرے گا تمہارے اعمال کے بارے میں. شروع کی جو آیتیں ہیں معزز دوستوں اور بزرگوں, یہ ان منافقین کے بارے میں اتری ہیں جیسے میں نے کچھ دیر پہلے کہا, جو تبوک کی جنگ میں نہیں آئے تھے. مختصر تفسیر میں اس کا خلاصہ میں پیش کروں گا. عناوین میں دوسرا عنوان آج کے اس پارے کے اندر جو پیش کیا گیا ہے, آیت نمبر 100, صحابہ اکرام رضوان اللہ علی مجمعین کی فضیلت کیا ہے اور صحابہ اکرام کے جو مراتب ہیں وہ کیا مراتب ہیں. مہاجرین اور انصار کا نام لے کر اللہ تبارک و تعالیٰ نے کہا, والسابقون الاولون من المہاجرین والانصار والذین اتبعوہم, تین طبقوں کا اللہ نے نام لیا. ایک مہاجرین کا نام لیا, ایک انصار کا نام لیا, اور تیسرا طبقہ اللہ نے نام لیا ان لوگوں کا جو ان دونوں کی اتباع کرتے ہیں احسان کے ساتھ. پھر اللہ تعالیٰ نے کہا, رضی اللہ عنہم ورضوا عن, اللہ ان سب سے راضی ہے, ان تینوں طبقے سے اللہ راضی ہے. مہاجرین سے راضی ہے اللہ تبارک و تعالیٰ, انصار سے راضی ہے اللہ تبارک و تعالیٰ, اور جو ان کے طریقے پہ چلنے والے جو لوگ ہیں ان کی اتباع کرتے ہیں اللہ ان سے راضی ہے. صرف راضی نہیں ہے, وأعد لهم جنات, اللہ نے ان کے لیے ایسے باغات کو تیار کر کے رکھا ہے جس کے نیچے سے نہریں جاری رہیں گی, وہ اس میں ہمیشہ ہمیشہ رہیں گے, اس سے بڑی کوئی کامیابی نہیں ہے. ذالک الفوز العظیم, یہ بہت بڑی کامیابی ہے. سبحان اللہ, آیت نمبر 100, یہ عنوان ہے صحابہ اکرام کی فضیلت, اور صحابہ اکرام کا طریقہ کیا کتنا ضروری ہے ایک مسلمان کے لیے, اس کے اوپر یہ 100 نمبر کی آیت ہے. آیت نمبر 107,
और आयत नंबर 108 सूरत तौबा अनावीन में आपके सामने कह रहा हूं। ये जो दो आयतें हैं सुभान अल्लाह, इसमें दो मस्जिदों का जिक्र है, दो मस्जिदों का जिक्र है। एक वो मस्जिद का जिक्र है जिसे अल्लाह तबारक व तआला ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से फरमाया, उस मस्जिद में कभी नहीं जाना आप, उस मस्जिद में कभी नहीं जाना, ला तकुम फीही अबदा, कभी उस मस्जिद के अंदर आप नहीं जाना। अल्लाहु अकबर। और फिर अल्लाह तबारक व तआला ने कहा उसके मुकाबले में एक दूसरी मस्जिद है, उसका नाम है मस्जिद कुबा, लमस्जिद उस्सिस अला तक्वा। कुरान मजीद की यही वो आयत करीमा है जिससे मालूम होता है मस्जिद कुबा की अहमियत क्या है। और इसी आयत करीमा से सुभान अल्लाह सहाबा इकराम रिज़वानुल्लाहि अलैहिम अजमाइन ने इस्लामी तारीख को बनाया है। आज जो हम 1440 पर एक हिजरी का रमजान हम गुजार रहे हैं, 1441 का जो रमजान हम गुजार रहे हैं, उसकी तारीख इसी आयत करीमा से सहाबा इकराम ने निकाली है। आयत नंबर 108 सूरह तौबा, ये तीसरा उनवान है जो इस पारे के अंदर पेश किया गया है। चौथा उनवान इस पारे में जो पेश किया गया है, टॉपिक्स गिना रहा हूं मुअज़्ज़ज़ दोस्तों, चौथा टॉपिक जो पेश किया गया है आयत नंबर 113, मा काना लिन्नबी की वल्लदीन आमनू अन यस्तगफिरू लिल्मुशरिकीन। कितना बड़ा मजमून है ये, किसी नबी के लिए, किसी मुसलमान मोमिन के लिए इस बात की परमिशन नहीं है, जायज नहीं है कि वो दुआए मगफिरत करे, इस्तिगफार करे उन मुशरिकीन के लिए, वलो कानू उली कुर्बा, गर्चे कि वह उनके करीबी रिश्तेदार हो। रिश्तेदार अगर मुशरिकीन हैं, शिरक की हालत में मर रहे हैं, क्या हम उनके लिए मगफिरत की दुआ कर सकते हैं? हमारे रिश्तेदार अगर शिरक की हालत में मरे हैं, क्या हम उनके लिए दुआए मगफिरत कर सकते हैं या नहीं कर सकते हैं? यह मजमून अल्हम्दुलिल्लाह पारा नंबर 11 सूरह तौबा आयत नंबर 113 के अंदर अल्लाह तबारक व तआला ने बयान फरमाया है। फिर इसी तरीके से तीन का अल्लाह ने नाम लिया, तीन सहाबा का अल्लाह ने नाम लिया, तीन लफ्ज तीन सलासा, सुभान अल्लाह। आयत नंबर 118 अल्लाह ने कहा वअला सलासतिल्लज़ीना खुल्लिफू, वअला सलासतिल्लज़ीना खुल्लिफू। अल्लाह ने तौबा कबूल फरमा ली नबी की, मुहाजिरीन की, अंसार की। फिर अल्लाह ने कहा वो तीन सहाबा की जो पीछे रह गए थे। अल्लाहु अकबर, ये कौन तीन हैं जिनके बारे में अल्लाह ने कहा है? सुभान अल्लाह। मुख्तसर तफसीर में आपके सामने बात करूंगा। 118 नंबर की आयत करीमा है, 120 पर दो नंबर की जो आयत करीमा है, ये वो मशहूर आयत करीमा है जिसे उलमा हजरात पेश करते हैं और कहते हैं वमा कानल मुमिनून लियनफिरू काफ, मुसलमानों की सारी जमातों को जाकर इल्म हासिल करना जरूरी नहीं है। फलौला नफर मिन कुल्ली फिरकतिम मिनहुम ताइफा, हर जमात में से कुछ लोग, हर कौम से कुछ लोग जाएं, लिए तफक्कहू फिद्दीन, दीन के अंदर वो तफक्को हासिल करें, इल्म हासिल करें, दीन की समझ हासिल करें, वलियुंदिरू कौमहुम, फिर वापस अपनी कौम के पास आए, और जब आए तो दीन सीख कर आने के बाद इनके अंदर दावत का काम करें, उन्हें डराएं। इदा रजऊ इलैहिम लअल्लहुम यहज़रून। सुभान अल्लाह। कौम के अंदर कुछ लोग ऐसे होने चाहिए, कौम के अंदर कुछ लोगों को ऐसा होना चाहिए जिनकी जिंदगियां दीनी तालीम के लिए खास हो जाएं। ये जमाना तखस्सुस का है, समझ रहे हैं आप? आप समझ रहे हैं मेरी बात को? ये जमाना तखस्सुस का है। तखस्सुस किसको कहते हैं? स्पेशलिटी, स्पेशलिटी का है। मामूली MBBS जो डॉक्टर्स हैं वो भी बड़े हैं माशाल्लाह मेरी निगाह में, अल्हम्दुलिल्लाह। मगर आज कान का एक अलग डॉक्टर है, MBBS पढ़िए, फिर उसके बाद तखस्सुस कीजिए, स्पेशलिटी उसमें खास हो जाइए। दिल का अलग है, आंग का अलग है, ENT अलग है, बालों का अलग है, चमड़ा उसी के अंदर दाखिल है, हड्डियों, कितने मुतखस्सिसीन हैं। हर फील्ड में लोगों को मुतखस्सिस चाहिए, हर फील्ड का स्पेशल आदमी चाहिए, सुभान अल्लाह, उसमें माहिर आदमी चाहिए। तो फिर दीन में नहीं चाहिए? दीन में नहीं चाहिए? दीन के अंदर भी ऐसे लोग चाहिए जो अपनी जिंदगी उसके लिए वक्फ कर दें। अल्लाहु अकबर। जो इल्म हासिल करें कुरान का और हदीस का, सही इल्म हासिल करें, फिर वापस अपनी कौम के पास आएं। आने वालों की यह जिम्मेदारी कुरान मजीद कहता है। जो दीनी इल्म हासिल करके कर आते हैं, आयत नंबर 120 पर दो में अल्लाह पाक ने कहा है उनकी यह जिम्मेदारी बनती है जब वो कौम के पास आएंगे तो अपनी जिंदगी दावत में लगाएं। अल्लाहु अकबर। इदा रजऊ इलैहिम लअल्लहुम यहज़रून। आखिरी आयत करीमा, आखिरी दो आयत करीमा अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तज़किरा है सूरह तौबा की आखिरी दो आयतें, 128 और 129, 128 और 129, 128 और 129, ये दो आयतें हमारे नबी के बारे में हैं। लकद जाअकुम रसूलुम मिन अनफुसिकुम, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में इन दो आयतों में पेश किया गया है। नबी के कुछ अखलाक पेश किए गए हैं, कुछ सिफात पेश किए गए हैं। कहा पहले अजीजुन अली मा अनितुम, हरीसुन अलैकुम, दूसरा
بالمؤمنین الرؤوف الرحیم, یہ سارے جو صفتیں ہیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں کہے گئے ہیں. سبحان اللہ, آپ کی تعریف کی گئی ہے. اس کے بعد 109 آیتوں کی ایک سورہ شروع ہوتی ہے, سورہ یونس. معزز سامعین حضرات, اب تک آپ نے سنا سورہ فاتحہ, سورہ بقرہ, سورہ آل عمران, سورہ نساء, سورہ مائدہ, سورہ انعام, سورہ اعراف, سورہ انفال, سورہ توبہ. یہ سورتیں جو آپ نے سنی ہے, اس کے بعد پہلی سورت ہے کسی نبی کے نام سے. اللہ اکبر, قرآن مجید کی یہ پہلی سورت ہے کسی پیغمبر کے نام سے, حضرت یونس علیہ السلام کے نام سے. 109 آیتوں کی یہ سورت ہے الحمدللہ, جو مکی سورت ہے. آپ سمجھ گئے ہوں گے, مکی جب بھی کسی سورت کو کہا جاتا ہے, توحید ہوگی اس میں, رسالت ہوگی اس میں, آخرت کا بیان اس میں ہوگا. اس سورت کے اندر دو چیزیں بڑی اہمیت کے ساتھ پیش کی گئی ہیں. حضرت یونس علیہ السلام کا نام اس میں لیا گیا ہے, اور آیت کا نمبر میں آپ کو بتاتا ہوں. حضرت یونس علیہ السلام کا جو نام لیا گیا ہے, 90 پر 8 نمبر کی آیت میں نام لیا گیا اس سورت میں, سورہ یونس میں. ساری سورت حضرت یونس کے بارے میں نہیں ہے, آیت نمبر 90 پر 8 حضرت یونس کے بارے میں ہے. یہ کہا گیا ہے, فَلَوْلَا كَانَتْ قَرْيَةٌ آمَنَتْ فَنَفَعَهَا إِيمَانُهَا إِلَّا قَوْمَ يُونُسَ لَمَّا آمَنُوا كَشَفْنَا عَنْهُمْ عَذَابَ الْخِزْيِ فِي الْحَيَاةِ الدُّنْيَا وَمَتَّعْنَاهُمْ إِلَى حِينٍ. کسی قوم کو ایمان, ان کے ایمان لانے نے اتنا فائدہ نہیں پہنچایا جتنا فائدہ کہ حضرت یونس کی قوم کو ان کے ایمان نے پہنچایا. اللہ اکبر, عذاب آ گیا آسمان پر, پیغمبر چھوڑ کر چلے گئے قوم کو, اور قوم کے لوگوں نے پھر پہچانا پیغمبر کی باتوں کو, پھر اللہ کی طرف رجوع ہوئے, توبہ استغفار کیا. سبحان اللہ, قرآن کہتا ہے کہ دیکھنے کے بعد ایک ہی قوم ہے. پھر اسی سورہ یونس کے اندر ایک اور واقعہ پیش کیا گیا ہے آیت نمبر 90 میں, آیت نمبر 90 کے اندر. یہ قوم ہے جس کی توبہ قبول ہوئی عذاب کے آثار آنے کے بعد, اور دوسری قوم ہے جو ڈوبتی ہوئی. اس قوم کا سردار یہ کہتا ہے, سبحان اللہ, آمنت انہ لا الہ الا الذی آمنت بہ بنو اسرائیل وانا من المسلمین. کہنے والا فرعون ہے. عذاب کو دیکھنے کے بعد فرعون بھی سدھر گیا. سبحان اللہ, عذاب کو دیکھنے کے بعد فرعون بھی سدھر گیا. پانی دیکھا کہ بھئی موسیٰ نکل گئے, قوم موسیٰ بنی اسرائیل بھی نکل گئی, ہمارے اوپر پانی مل رہا ہے. آہستہ آہستہ پانی آ کر ملنا شروع ہو گیا, تو فرعون کہتا ہے, ایک فرعون کی زبان سے نکلے ہوئے الفاظ ہیں, آمنت انہ لا الہ الا الذی آمنت بہ بنو اسرائیل. میں اب مسلمان ہوتا ہوں, اب میں ایمان لے کر کے آتا ہوں اس اللہ پر جس پر بنو اسرائیل ایمان لے کر کے آئی ہے. وانا من المسلمین, آج میں مسلمان بنتا ہوں. اللہ اکبر, فائدہ نہیں ہوگا, فائدہ نہیں ہوگا. اللہ نے ان سے کہا, الان وقد عصیت قبل وکنت من المفسدین. آج تجھے یاد آ رہا ہے اللہ, آج تجھے جب عذاب کو دیکھ چکا ہے تب تجھے یاد آ رہا ہے, اس سے پہلے ساری زندگی فساد میں تُو نے گزار دیا. اللہ اکبر, دو واقعات سورہ یونس کے اندر ہیں. آپ سے میری گزارش ہے, دونوں کو موازنہ کر کے دیکھیے, دونوں کو کمپیئر کر کے دیکھیے. ایک میں ایک کے اوپر اللہ کی رحمت ہوئی اور انہوں نے استغفار کیا, مسلسل استغفار کیا. میں آپ کے سامنے انشاءاللہ وہ دعا بھی بولوں گا جسے قوم یونس نے پڑھا, اللہ کو رحم آیا اس کے اوپر, اللہ نے انہیں معاف کر دیا. اور دوسری یہ قوم ہے متکبر قوم, اللہ نے اسے معاف نہیں کیا. اللہ اکبر, یعذب من یشاء ویرحم من یشاء. اللہ اکبر, سورہ یونس کے اندر جن مضامین کو پیش کیا گیا ہے, ایک تو یہ مضمون ہے حضرت یونس علیہ السلام کی قوم کی توبہ قبول ہو رہی ہے اور فرعون کا ڈوبنا اس میں بتایا گیا ہے, ایک مضمون. دوسرا مضمون, دوسرا ٹاپک اس کے اندر بتایا گیا ہے, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی دعوت کے لیے اپنی گزشتہ زندگی کو دلیل کے طور پہ پیش کیا. بہت بڑی بات ہے, بہت بڑی بات. آیت نمبر 16, اللہ کے نبی کہتے ہیں, قُلْ لَوْ شَاءَ اللَّهُ مَا تَلَوْتُهُ عَلَيْكُمْ ولا ادراکم بھی. کہہ دیجئے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم, اگر اللہ چاہتا تو میں نہیں پڑھتا تھا قرآن مجید کی تلاوت تم پہ نہیں کرتا. فقد لبثت فیکم عمرا من قبلہ, کہتے ہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم, میں نے اس سے پہلے عمر کا ایک بڑا حصہ تمہارے اندر گزارا ہے, 40 سال میں نے تمہارے اندر گزارے ہیں, کبھی میں نے جھوٹ بولا؟ اللہ اکبر, کبھی زندگی کے کسی مسئلے میں میری زبان سے تم نے جھوٹ سنا؟ جب میں نے 40 سال تمہارے اندر, تم نے مجھے امین کا نام دیا, تم نے مجھے صادق کا نام دیا, ساری زندگی میں کبھی میں نے لوگوں کے تعلق سے کسی کے بارے میں نے جھوٹ نہیں کہا, تو کیا میں اللہ کے بارے میں جھوٹ کہوں گا؟ سبحان اللہ, دائی کی زندگی صاف ہونی چاہیے, دائی کی زندگی پاک ہونی چاہیے, اور دائی کی زندگی بذات خود اس کی دعوت کے لیے دلیل بنتی ہے. یہ آیت میں اتنا بڑا معنی بیان کیا گیا ہے.
खुद नबी करीम सल्लम ने अपनी साबिका जिंदगी को, नबी होने से पहले की जिंदगी को, वो अखलाक को, वो सदाकत को, उस अमानत को आपने अपनी नबुवत के लिए दलील बना करके पेश किया, देखो मेरी गुज़िश्ता जिंदगी को। अल्लाहु अकबर। आयत नंबर 16 सूरह यूनुस, इसके अंदर ये बातें बयान की गई हैं। फिर इसी में माशाल्लाह एक बहुत अच्छा लफ्ज, जो बहुत बेहतरीन लफ्ज है, आयत नंबर 25 में वो कहा गया है, जन्नत का एक नाम बताया गया है, वल्लाहु यदउ इला दारिस सलाम व यहदी मन यशाउ इला सिरातिम मुस्तकीम। अल्लाह तुम्हें दारुस सलाम की तरफ दावत दे रहा है और अल्लाह तबारक व तआला सीधे रास्ते की तरफ उसी को हिदायत देता है जिसको अल्लाह चाहता है। सुभान अल्लाह। दारुस सलाम किसको कहते हैं? सवाल यह है, दारुस सलाम किसको कहते हैं? अमन का घर, सुकून का घर। इमाम अहमद बिन हंबल रहिमहुल्लाह से किसी ने सवाल किया, आपको सुकून कब मिलेगा? कहा, जब मेरा कदम जन्नत में पड़ेगा। कहा, मेरा कदम जब जन्नत में पड़ेगा तभी मुझे सुकून मिलेगा, उससे पहले सुकून नहीं है, उससे पहले एक मोमिन को सुकून नहीं है। इसीलिए जन्नत का एक नाम है दारुस सलाम, ये सलामती वाला घर है। अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर। हमारा मजहब का नाम है इस्लाम, सलामती। हमारे अंदर जो ग्रीटिंग है एक दूसरे से मुलाकात के वक्त कहने वाली जो बात है वो है सलाम। अल्लाहु अकबर, उसका माना है अमन। हमारी जन्नत, सुभान अल्लाह, अल्लाह ने जो जन्नत बनाई है उसका नाम है दारुस सलाम। क्या बात है, अल्लाहु अकबर। अल्लाह हम सबको इसके अंदर दाखिल अता फरमाए। इसी सूरत की आयत नंबर 64 एक बड़ी अहम आयत करीमा है जिसके अंदर यह बताया गया है, वली कौन होते हैं? नबी नहीं, वली कौन होते हैं? अला इन औलिया अल्लाह ला खौफुन अलैहिम वला हुम यहज़नून الذين آمنوا وكانوا يتقون لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة لا تبديل لكلمات الله ذلك هو الفوز العظيم. الله أكبر. آيات نمبر 62 آيات نمبر 63 آيات نمبر 64 آيات نمبر 62 63 اور 64 60 پر 2 60 پر 3 اور 60 پر 4 ان تین آیتوں کے اندر ولی کی پہچان بیان کی گئی ہے. ولی کس کو کہہ سکتے ہیں؟ اللہ اکبر. یہ چیزیں رہی تو وہ ولی ہے. اللہ اکبر. ये बातें रही तो वो वली है। तो ये इतने मजामीन हैं इस पारे के अंदर घेरे गए हैं अल्लाह तबारक व तआला ने। इन और भी मजामीन हैं, मैंने सरसरी तौर पर कुछ मजामीन का पारा नंबर 11 में आप भाइयों के सामने तस्किरा किया है। चलिए शुरू करते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह, पहला जो मजमून है उससे इंशाअल्लाह तबारक व तआला मुख्तसर तफसीर हमारी वहां से शुरू करते हैं। आयतों को पढ़ते हैं, पहले आयत को पढ़ते हैं, फिर उसके बाद इंशाअल्लाह तबारक व तआला उससे जुड़ी हुई कुछ बातें जिसे अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बयान किया है इंशाअल्लाह तबारक व तआला उसे हम लेते हैं। यातज़िरूना इलैकुम इज़ा रजअतुम इलैहिम कुल ला तातज़िरू लन नुमिन लकुम क़द नब्बअना अल्लाहु मिन अख़बारिकुम व सयरल्लाहु अमलकुम व रसूलुहु थुम्मा तुरद्दूना इला आलिमिल ग़ैब वश्शहादा फयुनब्बिउकुम बिमा कुंतुम तअमलून। पहली आयत है, ये पहली आयत करीमा है पारा नंबर 11 की। यातज़िरूना इलैकुम, मुख्तसर अनावीन जब मैंने कहा तुम्हारे सामने, मैंने इसका तर्जमा कर दिया है, वो उज़्र पेश करेंगे तुम्हारे सामने जब तुम लौट करके उनके पास जाओगे। आप कह दीजिए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, उज़्र पेश ना करो, एक्सक्यूज मत पेश करो, हम तुम्हारी बात का यकीन नहीं करेंगे। अल्लाह तबारक व तआला ने तुम्हारी खबरों के बारे में हमें बता दिया है और अल्लाह तबारक व तआला उसके रसूल तुम्हारे अमल को देखेंगे। तुम लौटाए जाओगे उस अल्लाह की तरफ जो गैब और हाजिर दोनों को जानता है, वो तुम्हें खबरदार करेगा तुम्हारे अमाल के बारे में। ये पहली आयत है, पहली आयत करीमा है पारा नंबर 11 की। किन के बारे में आयत करीमा उतारी गई है? मैंने कुछ देर पहले आप भाइयों के सामने कहा, शुरू की तीन आयतें तकरीबन उन मुनाफिकीन का जिक्र किया गया है जो जंगे तबूक में नहीं आए थे। जंगे तबूक, मुख्तसर उसका खुलासा आप भाइयों के सामने रख दूं ताकि इस आयत को समझने के लिए हमें जरा जंगे तबूक को समझना जरूरी है। माह रजब, रजब का महीना, 9 हिजरी, हिजरत का 9वां साल, एक जंग आई, उसका नाम है जंगे तबूक। तबूक एक जगह का नाम है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मालूम हुआ रूम का बादशाह हिरकल, वो अपनी फौज वहां तैयार कर रहा है मुसलमानों को मारने के लिए, मुसलमानों का खातिमा करने के लिए। जी, रजब का महीना, 9 हिजरी है और ऐसी जंग है जिसके बारे में सहाबा इकराम कहते हैं, कानत तिलकल गज़वत फी हर्रिन शदीदिन सफरन बईद। दो लफ्ज हैं, सख्त गर्मी का मौसम है और सफर भी जरा लंबा है। अल्लाह अकबर, उस जमाने के हिसाब से सफर भी लंबा है, गर्मी का मौसम है, फलों के पकने का मौसम है, ऐसे मौसम के अंदर यह जंग आती है। सुबहान अल्लाह। और दुश्मन भी बहुत ज्यादा है, दुश्मन भी बहुत ज्यादा है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ऐलान किया
कि भाई जंग तबूक के लिए हमें निकलना है, तबूक की तरफ निकलना है, आप सभी लोग तैयार हो जाइए। सहाबाए किराम से नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा तबूक की जंग के लिए हमें जरूरत है सामान की। अब इसी जंग के अंदर, जंग तबूक के अंदर कई वाकियात पेश आए, कई वाकियात, एक वाकिया उसके अंदर यह पेश आया, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब ऐलान किया हमें जिहाद के लिए, जंग के लिए सामान की जरूरत है, उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु और अबू बकर रजी अल्लाह तआला अन्हु, इन दोनों के बीच का जो मुसाबका है, इन दोनों के बीच के अंदर जो आपस में मुसाबका होता था, आपस में ये दोनों एक दूसरे से मुकाबला करते थे, सुभान अल्लाह, कॉम्पिटिशन होता था इन दोनों के बीच में, इस तबूक की जंग में बहुत अच्छा हुआ, इतना अच्छा हुआ, इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह कहते हैं हजरत उमर ने एक्सेप्ट किया उस दिन, सुभान अल्लाह, कि मैं कभी अबू बकर को हरा नहीं सकता, अल्लाह अकबर, तबूक की जंग में मैं कभी नहीं हरा सकता। अल्फाज बहुत ज्यादा हैं, मुख्तसर में कहता हूं, अन जैद बिन असलम अन अबीही قال سمعت عمر بن الخطاب رضی اللہ عنہ يقول, जैद बिन असलम अपने बाप से रिवायत करते हैं, वो कहते हैं कि मैंने उमर बिन खत्ताब رضی اللہ تعالی عنہ को फरमाते हुए सुना, امرنا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें हुक्म दिया, अन نتصدق, तबूक की जंग के लिए हम सदका करें, فوافق ذلك مالنا عندي فقلت اليوم, उस दिन मेरे पास बहुत माल था, उमर कहते हैं मैंने कहा, असबिक अबा बकर इन सबकत हूं यौमन, आज मुझे मौका मिला है, आज अगर मैं बीट करूं तो बीट कर सकता हूं, वरना अबू बकर को मैं हरा नहीं पाऊंगा। قال فجئت بنصف مالي, उमर कहते हैं कि मैं मेरा आधा माल लेकर के आया, فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुझसे सवाल किया, मा अबकैत लअहलिक, मा अबकैत लअहलिक, घर वालों के लिए क्या छोड़ करके आए हो, قلت, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मैंने जवाब दिया, मिसलहु, जितना लेकर के आया हूं उतना छोड़कर आया हूं, वह अता अबू बकर बिकुल्ली मा इंदहु, अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला अन्हु वो सब लेकर आए जो उनके पास मौजूद था, فقال يا ابا بكر, अल्लाह के नबी ने हजरत अबू बकर सिद्दीक से पूछा, मा बकैत लअहलिक, ऐ अबू बकर अपने घर वालों के लिए क्या छोड़कर आए हो, قال ابقيت لهم الله ورسوله, हजरत अबू बकर कहते हैं अल्लाह और उसके रसूल को घर में छोड़ के आया हूं, قلت والله, उसके बाद हजरत उमर कहते हैं, अल्लाह के नबी ने कहा आज भी अबू बकर उमर से आगे हैं, तो हजरत उमर का लफ्ज़ सुन लीजिए, قلت والله لا اسبقه الى لا اسبقه سبحان الله ابدا لا اسبقه ابدا, हजरत उमर कहते हैं उस दिन मैंने तय कर लिया मैं अबू बकर को बीट नहीं कर पाऊंगा। मुकाबला करना चाहते हो, मुकाबला करना चाहते हो, कॉम्पिटिशन देना चाहते हो, देखो इन लोगों को, सुभान अल्लाह, देखो उमर को, अबू बकर रजी अल्लाह अन्हुमा को, शेखैन भी जिनको कहा जाता है, देखो इन दोनों को, खुद कहते हैं कि मैं अगर कभी बीट कर सकता तो आज मुझे मौका मिला था। नेकियों में करो, नेकियों में करो, अच्छी चीज है हमारे दीन के अंदर। तबुक से जो वाकिया हमें निकल करके आता है, तसद्दक अब्दुर्रहमान बिन औफ बिमी अते ओकिया मिनल फिज्जा, 200 ओकिए चांदी हजरत अब्दुर्रहमान बिन औफ ने इस जंग में दिए। तसद्दक आसिम बिन आदि बि 70 औसकम मिन तमर, आसिम बिन आदि एक बड़े सहाबी हैं, हमको नाम भी कभी कभी नहीं मालूम होता, आसिम बिन आदि उन्होंने 70 औसक तमर दिए, खजूर दिए। तसद्दकत निसा बिकुल मा काना बिल इमकान मिन मसक व मआज़िद व खिलाल, अल्लाहु अकबर, ये बहुत बड़ी बात है। जो सहाबियात थी, किसी के पास कान की बालियां थी, किसी के पास हाथ के कंगन थे, जो जेवरात थे वो भी उन्होंने इस जंग में ला के डाल दिए। नबी का एक फरमान, सहाबा का सदका, देखिए अल्लाह अकबर, सहाबा का ये जंग, जंग तबूक के अंदर, तसद्दक अल अब्बास बि 90 अल्फन, अल्लाह अकबर, तसद्दक अल अब्बास, हजरत अब्बास रजी अल्लाह तआला अन्हु 90,000, सुबहान अल्लाह, लाकर अल्लाह के नबी के हाथ में दिए उस जमाने में, अल्लाह अकबर, 200 दिरहम में ज़कात वाजिब हो जाती है, 90,000, सुबहान अल्लाह। जहद उस्मान बिन अफ्फान सुलसुल जैश, अल्लाह अकबर, जितना भी लश्कर था उसमें 1/3 लश्कर को हजरत उस्मान ने रेडी किया, उनके घोड़े, उनकी तलवार, जो भी होती थी, लश्कर का एक तिहाई हिस्सा। इन सदकत तकाउ फी यदिल्लाह, अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर, कितनी बड़ी बात है। इब्ने मसूद कहते हैं, इन सदकत तकाउ फी यदिल्लाह कबल अन तका फी यदि साइल, जो भी आदमी सदका करता है वो अल्लाह के हाथ में पहले पहुंच जाता है, मांगने वाले के हाथ में पहुंचने से पहले पहले वो वहां चला जाता है। सुबह इब्न मसूद का कौल है, कौल इब्न मसूद। ये जंग के बारे में दूसरी बात है, एक तो ये जंग ऐसे वक्त में हुई और सहाबा इकराम ने इसके लिए कुर्बानियां दी, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ सहाबा निकल पड़े, जंग के लिए चले गए। इसमें से जो मुनाफिकीन हजरात थे वो नहीं गए, उजर करते हुए रह गए, और कुछ सही मुसलमान, पक्के और सच्चे मुसलमान, जिनका ईमान मजबूत था, सुबहान अल्लाह, जो बदर में शरीक हुए थे,
ऐसे सहाबा इकराम भी हकीकत में किसी वजह से रुक गए। उनमें से तीन सहाबा इकराम बहुत अहम हैं। जी हाँ, एक सहाबी जिनका नाम काब बिन मालिक रदी अल्लाह अन्हु है, वो भी एक हैं उसमें से, जो जवान भी थे उस वक्त। वो कहते हैं कि मेरी हालत उस वक्त बहुत अच्छी थी, अल्लाह ने मुझे बहुत नवाजा था। मैंने ये सोचा आज अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जा रहे हैं, कल मैं चला जाऊंगा, मेरे पास तेज सवारियां हैं। एक दिन गुजर गया तो मैंने ये सोचा चलो दो दिन के बाद निकल जाऊंगा, मेरे पास तेज सवारी है। सोचते सोचते रह गए, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम निकल गए और तबूक जाकर पहुंच गए। और जब पहुंच गए तो मैंने सोचा अब जाकर क्या फायदा है, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो वहां चले गए हैं। इस तरीके से ये जंग में जाना मुझसे छूट गया। कहते हैं काब बिन मालिक, मैं मदीने में देख रहा हूं सिवाय औरतों के या बूढ़े लोगों के या मुनाफिकीन के, क्या वह मुनाफिकीन के या हकीकत में जिसे उजर है उसके सिवा कोई भी मदीने में दिख नहीं रहा है, सभी चले गए हैं। अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, सभी चले गए हैं। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वहां गए, जंग हुई नहीं, हिरकल ऐसे ही भाग गया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कुछ दिन वहां रहे, फिर उसके बाद बहुत लंबा वाकिया है, आप वापस आए नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। आपका मामूल था अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सबसे पहले आते थे मस्जिद के अंदर, आप आकर बैठ गए। आपने कहा जो लोग नहीं आए हैं जंग में वो लोग आए, तो एक एक आदमी आने लगा। जो मुनाफिकीन थे उन्होंने आकर ये कहा, पारा नंबर 11 का पहला लफ्ज, यातदिरूना इलैकुम इदा रजअतुम इलैहिम, जब तुम लौट करके जाओगे उनके पास, अल्लाह के नबी से कहा जा रहा है, वो आकर तुम्हारे सामने झूठे झूठे उजर पेश करेंगे। सुभान अल्लाह, मुनाफिकीन आते थे और कहते इसलिए नहीं आया, इस अल्लाह के नबी चलो चलो ठीक है चलो। काब बिन मालिक आए, बहुत बड़े सहाबी हैं, बहुत बड़े सहाबी हैं। काब बिन मालिक, इमाम बुखारी रहमहुल्लाह ने इस हदीस को पेश किया है। काब बिन मालिक आए और काब बिन मालिक आने के बाद अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से उन्होंने कहा, या रसूल अल्लाह, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अगर आपके अलावा किसी और के सामने बैठता तो इन्नी उतीतुल जदल, मुझे बोलने की ताकत दी गई है, मैं बातों में किसी को भी हरा सकता हूं, मगर मैं आपके सामने झूठ बोलूंगा, वही इलाही आएगी और आपको मालूम हो जाएगा, इसलिए मुझे कोई उजर नहीं था, कोई उजर नहीं। पारा नंबर 11 की आयतें बता रहा हूं, कोई उजर नहीं था, सुस्ती की वजह से मैं नहीं आ सका, ये मेरा मसला ये था, आज आऊंगा कल आऊंगा। अब अल्लाह के नबी की जबान से क्या लफ्ज निकला जरा सुन लीजिएगा, अम्मा हादा फकस सदक फकुम हत्ता यकदी अल्लाह फीक, अम्मा हादा फकस सदक फकुम हत्ता यकदी अल्लाह फीक। ये एक आदमी, इतने आदमियों में ये एक आदमी है जिसने सच कहा है, उठो चलो यहां तक कि अल्लाह तबारक व तआला तुम्हारा फैसला कर दे। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तमाम सहाबा से कह दिया कोई इनसे बात नहीं करेंगे, कोई इनसे गुफ्तगू नहीं करेंगे। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। जब वो जा रहे थे कुछ लोग आए उनके पास और उन्होंने कहा क्यों भाई इतने लोग आए, उन्होंने कुछ बोलकर बच गए, आप भी कुछ बोलकर बच जाते। सुभान अल्लाह, बहकाने की कोशिश भी की, बहकाने की। तो काब बिन मालिक ने पूछा क्या मेरे अलावा कुछ और भी सहाबा हैं इसमें जिनके साथ ये मामला पेश आया है, जो मेरे साथ पेश आया है। फ़ज़करूली रजुलैन सालिहैन क़द शहीदा बदर, तो सहाबा ने कहा दो आदमी और भी हैं जो बहुत नेक हैं और बदर में शरीक हुए हैं। सुभान अल्लाह, मेरे दिल को तसल्ली हुई। वनहा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अन कलामिहिम, ये तीनों सहाबा इकराम जो हैं इनसे बातचीत करने से अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तमाम सहाबा इकराम को मना कर दिया। लंबी हदीस है। काब बिन मालिक कहते हैं ऐसा हो गया था मेरा मसला, मदीना मेरे लिए अजनबी शहर हो गया था। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा से कहा नहीं बात करना, एक भी आदमी मुझसे बात नहीं करता था, मैं बाहर निकलता लेकिन मैं नमाज मस्जिद ही में आकर पढ़ता था, नमाज मस्जिद में आके मैं सलाम करता अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को, आपके होंठों को मैं देखता, आप मुझे जवाब नहीं देते। जब मैं हाथ बांध के नमाज के लिए खड़ा हो जाता तो अल्लाह के नबी मेरे सलाम का जवाब देते। अल्लाहु अकबर। बाप जब नाराज होता है अपने बच्चों से, जाहिर में यह दिखाता है कि वह बहुत सख्त है, वह बहुत नाराज है, मगर उसके दिल के अंदर मोहब्बत छुपी हुई रहती है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सलूक अपने सहाबा के साथ, उम्मत के साथ कुछ इसी तरीके का नजर आता है। जबान होठों को देखते काब होंठ से सवाल जवाब नहीं आ रहा है, हाथ बांध के खड़े हो जाते तो आप जवाब देते अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। हत्ता इदा ताला अला ज़ालिका मिन हिजरिल मिन हजरिल मुस्लिमीन मशीतु हत्ता, मुझे बहुत तकलीफ हुई, ये जमाना बढ़ता गया कोई मुझसे बात करने के लिए तैयार नहीं है।
एक दिन मैं तंग आकर तसव्वर तो हाइता अबी कतादा, अबू कतादा जो मेरे चचा के बेटे हैं, उनकी दीवार फांद करके कूद करके मैं उनके बाग में गया। वह अहबुन्नासी इलैया, वो मेरे पास महबूब थे, हमारी बड़ी गहरी दोस्ती थी। फसल्लम तो अलैहि, मैंने उनको सलाम किया। अंदर है बाग, है बाग की दीवार है। फवल्लाहि मारद्द अलैहि सलाम, अबू कतादा ने मेरे सलाम का जवाब नहीं दिया। फकुल्तु लहू या अबा कतादा उनशिदुकल्लाह, मैंने कहा ऐ अबू कतादा, तुम्हें मैं अल्लाह तबारक व तआला का वास्ता देता हूँ। हल तालम, क्या तुम जानते हो इन्नी उहिब्बुल्लाह व रसूलहू, मैं अल्लाह और उसके रसूल से मोहब्बत करता हूँ। قال فسكت, कोई नहीं देख रहा, नबी ने कह दिया नहीं बात करना, वो चचा का बेटा नहीं बात कर रहे हैं, खामोश हैं। فعدت فنشدته فسكت فعدت فنشدته فقال الله ورسوله اعلم, سبحان الله। तो हजरत अबू कतादा ने बस इतना कहा, तुम चाहते हो अल्लाह और उसके रसूल को, अल्लाह और उसके रसूल जानते हैं, और कोई जवाब नहीं दिया। ففاضت عيناي وتوليت, तो मेरी आंखों से आंसू बह गए और मैं वापस आ गया, कोई नहीं बात कर रहा। इस वाकये इसके बीच में एक और चीज पेश आई, किताब में मलिक गस्सान, गस्सान का बादशाह एक लेटर भेजा है, खत भेजा। क्या खत भेजा, मैं पढ़ता हूं तुम्हारे सामने। कद बलगना अन्न साहिब का कद जफा का वलम जाल, और वो क्या लिख रहा है लेटर में, हमको मालूम हुआ है तुम्हारे दोस्त ने, यानी अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तुम्हारे साथ जफा किया है, अच्छा सलूक नहीं किया है, और अल्लाह तबारक व तआला ने तुम्हें जलील होने के लिए नहीं पैदा किया है। वलम यजाल कल्लाहु बिदारी हवान वला मजिया, तो और उसने कहा फलहक बिना नुआसिक, आ जाओ हमारे पास, दुश्मन खत लिख रहा है, आ जाओ हमारे पास, हम तुम्हारी इज्जत करेंगे, तुम्हें पनाह देंगे। सुबहान अल्लाह, ये जब खत आया हजरत काब बिन मालिक के पास, कहा वहादा ऐजन मिनल बला, ये उससे भी बड़ी परेशानी है। फतयम्मम तो बिही तन्नूर फसजर तो, कहते मैंने उसको तन्नूर में डाला, चूल्हे में डाला, और मैंने उसको फाड़ के फेंक दिया। सुबहान अल्लाह, ये सहाबा इकराम रिज़वानुल्लाहि अलैहिम अजमईन, नबी ने एक बात कह दिया नहीं बात करना, फिर नहीं बात करते। सुबहान अल्लाह, नहीं बात करते। 40 दिन गुजर गए, अल्लाहु अकबर, 40 दिन तक कोई नहीं बात कर रहा है। 40 दिन के बाद अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक आदमी के, एक सहाबी के जरिए से कहकर भेजते हैं, काब से जाकर के कहो अपनी बीवी से भी बात नहीं करे। अल्लाहु अकबर। तो काब बिन मालिक रजी अल्लाह तआला अन्हु ये सवाल करते हैं, उतल्लिकुहा मादा अफ़अल, अल्लाह के रसूल आप कहें तो तलाक ही दे दूंगा। अल्लाहु अकबर, आप कहें तो मैं तलाक ही दे दूंगा, या मैं आप जो बोलिए मैं करूंगा। मादा अफ़अल, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 40 दिनों के बाद, 40 दिन तक कोई बात नहीं कर रहा है। 50 दिन गुजरे, उसके बाद कुरान मजीद की आयत उतरी, अल्लाहु अकबर जी, उन्हीं के नाम से सूरह तौबा है। सूरह तौबा जो है 129 आयतों की जो सूरत है, ये इन्हीं की तौबा कबूल हुई है। لقد تاب الله على النبي والمهاجرين والانصار الذين اتبعوه في ساعة العسرة من بعد ما كاد يزيغ قلوب فريق منهم ثم تاب عليهم। ये आयत करीमा इन्हीं के बारे में उतारी गई है। सुबहान अल्लाह, यकीनन अल्लाह तबारक व तआला ने तौबा कबूल फरमा ली। لقد تاب الله على النبي, नबी की और महाजरीन की और उन अंसार की जिन्होंने इत्तिबा की अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की, तंग दस्ती के आलम में, फिसाहत अलउसरा, मिन बाद मा काद यज़ीगु कुलूबु फरीक़िन मिनहुम थुम्म ताब अलैहिम, फिर अल्लाह ने उनकी तौबा को कबूल फरमा लिया। इन्नहु बिहिम रऊफुर रहीम, बेशक अल्लाह तबारक व तआला बड़ा मेहरबान निहायत रहम करने वाला है। वअला सलासति अल्लज़ीना खुल्लिफु, और अल्लाह ने वो 3 लोगों की तौबा, 3 का नाम लेकर अल्लाह ने कहा, अल्लाह ने 3 लोगों की तौबा को कबूल फरमा लिया जो पीछे रह गए थे। अल्लाह तबारक व तआला ने आयत उतारी, सुबहान अल्लाह, जैसे ही आयत अल्लाह तबारक व तआला ने उतारी, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक सहाबी को भेजा, जाओ खुशखबरी दो काब को, खुशखबरी दो। सहाबी आए काब, कहते मैं उदास एक चट्टान पर बैठा हुआ था। वो सहाबी दौड़ते हुए आए, उन्होंने कहा अबशर बि खैर यौमिन मर्र अलैका मुंदु वलदतका उम्मुक, तुम्हारी माँ ने जब से तुम्हें जन्म दिया है उस दिन से आज तक इससे बेहतर दिन तुम पर नहीं गुजरा होगा, तुम्हारा नाम कुरान में आ गया है। अल्लाहु अकबर, तुम्हारी तौबा को अल्लाह ने कुरान मजीद में पेश कर दिया है। काब कहते हैं इन मिन तौबती, इतनी मुझे खुशी हुई, मैं दौड़ता हुआ, जो कपड़ा मैंने पहना था उसे पहले मैंने सदका कर दिया, फिर फौरन मैं अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आया और मैंने नबी से कहा ये किसकी तरफ से है। अल्लाहु अकबर, नबी ने कहा अल्लाह की तरफ से, अल्लाह की तरफ से है। इन मिन तौबती अन अखला मिन माली सदकतन इलल्लाह व इला रसूली, मैंने नबी से कहा मेरी तौबा जो अल्लाह ने कबूल फरमा ली है, मैं मेरा सारा माल अल्लाह के रास्ते में दे देता हूं। नबी ने मुझे जवाब दिया अमसिक अली का बाबा मालिक फ वखैरुल्लक, थोड़ा माल अपने पास रखो, ये तुम्हारे लिए बेहतर है।
मोअज़्ज़ज़ दोस्तों और बुजुर्गों, पारा नंबर 11 की पहली आयत करीमा में इतने माने बताए गए हैं। तबूक की जंग है और उसके अंदर मुनाफिकीन का उज़्र पेश करना है, और एक सही जो सहाबा कराम थे सुबहान अल्लाह, उन्होंने सच्चाई से काम लिया, उनसे गलती हो गई, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन्हें सजा दी और अल्लाह तबारक व ताला ने वो उस सजा में खड़े उतरे, उनकी आजमाइश हुई, उस आजमाइश में वो खड़े उतरे सुबहान अल्लाह। फिर अल्लाह तबारक व ताला ने उनको इनाम के तौर पर रहती दुनिया तक के लिए कुरान मजीद में अल्लाह ने तीन का नाम लिया, कहा अल्लाह ने इनकी तौबा को कबूल फरमा लिया सुबहान अल्लाह। इससे इस पारे का आगाज हमारे लिए इन इस वाकये में और इस हदीस में, जो बुखारी की हदीस मैंने आपके सामने कही, मेरे और आपके लिए इसमें इबरत क्या है, सबक क्या है? पारा नंबर 11 की पहली आयतों में हमारे लिए सबक क्या है सुबहान अल्लाह। पहला सबक हमारे लिए यह है, सच्चाई में शुरू शुरू में तकलीफ होती है, लेकिन बाद में आदमी अगर सच्चाई पर कायम रहेगा, अल्लाह तबारक व ताला उसे जरूर कामयाब करेगा सुबहान अल्लाह, अल्लाह जरूर कामयाब करेगा। इनको बड़ी तकलीफ हुई, बड़ी तकलीफ हुई, रोए, कई बार रोना शुरू कर दिया, आंखों से आंसू बह गए, मगर एक वक्त आया अल्लाह तबारक व ताला ने ऐसी कामयाबी दी कि कुरानी मजीद में अल्लाह ताला ने इनकी तौबा को उतार दिया। दूसरी बात, हमारे मजहब के अंदर सुस्ती की सजा है, सुस्ती, इनसे गलती क्या हुई थी, सुस्ती हो गई, आज जाएंगे कल जाएंगे, इसलिए मैं गुजारिश करता हूं अल्लाह मुझे सुस्ती से बचाए, अल्लाह आपको सुस्ती से बचाए। और अल्लाह के रबी सल्लम की एक दुआ है, अल्लाहुम्मा इन्नी आऊज़ु बिका मिनल अज़्ज़ वल कसल, अल्लाह तबारक व ताला मुझे आजिज़ी से और सुस्ती से बचाए सुबहान अल्लाह। और तीसरी और अहम बात जो इसमें मालूम होती है वह है तौबा, अल्लाहु अकबर, वह है तौबा, जो बड़ा अहम मसला है, तौबा है। और तौबा का जहां तक ताल्लुक है, एक तो इनकी तौबा कबूल हुई है, दूसरा सुबहान अल्लाह इसी तरीके से आप कौम यूनुस की तौबा कबूल हुई है, उसका जिक्र मैं इंशाल्लाह तबारक व ताला कुछ देर के बाद करूंगा। आज के इस पारे के अंदर सबसे पहले तीन सहाबा इकराम की तौबा कबूल हुई, इसको बताया गया है इन लफ्जों के साथ, लक़द ताबल्लाहु अलैन नबी वल मुहाजिरीन वल अंसारी लज़ीन इत्तबअऊहु फी साअति अल उसरत मिन बाद मा काद यज़ीद। इसी तरीके से आज ही के पारे के अंदर हमें यह बताया गया है, जैसे अल्लाह तबारक व ताला ने यह सहाबा इकराम की तौबा को कबूल किया, उसी तरीके से अल्लाह तबारक व ताला हमारी भी तौबा को कबूल फरमाएगा। अल्लाह ने कहा अलम यालमू أن الله هو يقبل التوبة عن عباده ويأخذ الصدقات وأن الله هو التواب الرحيم। क्या वो नहीं जानते हैं कि बेशक अल्लाह तबारक व ताला तौबा कबूल फरमाता है अपने बंदों से, ويأخذ الصدقات और सदकात को अल्लाह ताला लेता है, तौबा और सदक़े का बड़ा गहरा ताल्लुक, यह हर इंसान के बारे में बयान किया गया है। तीसरी बात सुबहान अल्लाह, ये बयान की गई है जो परेशानियाँ आती हैं इंसान की ज़िंदगी में, जैसे सहाबा इकराम को आई, हजरत काब को आई, हजरत हिलाल बिन उमैया को आया, आई मुरारा बिन रबिया को आई, वो तीन सहाबा इकराम हैं जिनकी तौबा कबूल हुई अल्हम्दुलिल्लाह। इंसान को जो परेशानियां आती हैं उसका एक सबब यह है कि इंसान अल्लाह तबारक व ताला की तरफ रुजू करे, और रुजू का नाम ही तौबा है, अल्लाहु अकबर, रुजू का नाम ही तौबा है। वो आयत भी आज ही की नमाज तरावी के अंदर या आज ही के पारे के अंदर गुजरी है, अवला यरूना अन्नहुम युफ्तनून फी कुल्ली आम मर्रतन औ मर्रतैन थुम्म ला यतूबून वला हुम यतज़क्करून। सुबहान अल्लाह सुबहान अल्लाह। आज ही के पारे के अंदर तौबा के ताल्लुक से अल्लाह तबारक व ताला ने यह भी कहा है, गुना कितना भी अजीम हो, तौबा का दरवाजा हर एक के लिए खुला हुआ है, हर एक के लिए खुला हुआ है, सुबहान अल्लाह सुबहान अल्लाह। और हजरत यूनुस का वाकिया हमारे सामने मौजूद है, जब इतनी बातें तौबा के ताल्लुक से आज के पारे में गुजरी हैं, तो कुछ चीजें कि कौन सी तौबा अल्लाह तबारक व ताला कबूल फरमाता है, उसके ताल्लुक से बात कर कर बात आगे लेकर जाते हैं। अहले इल्म हजरात ने चार बातें जिक्र की हैं, अहले इल्म हजरात ने चार बातों को पेश किया है। सबसे पहली चीज अहले इल्म हजरात पेश करते हैं अल इखलास, आदमी तौबा में मुखलिस हो, दिखाने के लिए तौबा ना हो, अन नदामा शर्मिंदगी हो, शर्मिंदा हो, बहुत बड़ी नेमत है ये शर्मिंदगी, समझ रहे हैं आप, शर्मिंदगी, यहां तक अल्लाह के नबी ने कहा तौबा शर्मिंदगी ही है जी, असल असल शर्मिंदगी हो, मैंने जो किया हो उस पर आदमी को नदामत हो, आदमी को शर्मिंदगी हो। तीसरा जो कहते हैं यकला अन ज़म्ब अल अज़्म अला अल्ला यऊद फिल मुस्तकबिल, फौरन गुना छोड़ दें और इस बात का आज़म हो कि मुस्तकबिल में ये गुना नहीं करेंगे। और आखिरी बात कहते हैं अंतकून फी ज़मन तौबा, अंतकून फी ज़मन तौबा, तौबा जमाना जो है अल्लाह ने एक मौका दिया है, इनफरादी तौर पर हर इंसान को एक वक्त है और इज्तिमाई तौर पर सबके लिए एक वक्त अल्लाह पाक ने दिया है। आदमी अगर गरगरे में आ जाए, मौत को सामने देख ले, फिर तौबा करे, तो उसकी तौबा कबूल नहीं होती है, उसकी तौबा मालम युगरगिर, मालम युगरगिर हदीस का लफ्ज है। और दूसरा
सूरज जिस वक्त मशरक के बजाय मगरिब से तुलू होगा, अल्लाह के नबी ने कहा तौबा का दरवाजा उस दिन बंद कर दिया जाएगा। अल्लाह अकबर। इसके अंदर तौबा हो, यह महीना भी तौबा का है, माह मुबारक है, रमजान का महीना है। अल्लाह सुबहानहू तआला से हम दुआ मांगे, अल्लाह ताला हमारे सगीरा कबीरा गुनाहों को अल्लाह माफ फरमाए। चलिए मुअज़्ज़ज़ दोस्तों और बुजुर्गों, इसके बाद मुख्तसर तफसीर के अंदर ये पहली चीज थी, बड़ी अहम थी, मैंने ज्यादा वक्त इसमें ले लिया। अल्लाह ताला से दुआ है अल्लाह इसकी चीजों पे हमें अमल की तौफीक अता फरमाए। इसके बाद सरसरी तौर पर चलते हैं दूसरा मजमून जो आज की नमाज तरावी में मुझे आप भाइयों और बहनों के सामने पेश करना है, वह है सहाबा इकराम रिजवानुल्लाह अलैहिम अजमाइन, इनकी अहमियत और इनकी फजीलत। आयत नंबर 100 में बड़ी अहमियत के साथ इसको पेश किया गया है। युखबिरु तआला अन रिज़ाहु अनिस साबिकीन मिनल मुहाजिरीन वल अंसार वत्तबईन लहुम बिहसान व रिज़ाहुम अन बिमा अअद्दा लहुम मिन जन्नतिन नईम वन नईमिल मुकीम। सुभानअल्लाह सुभानअल्लाह। अल्लामा इब्ने कसीर रहमतुल्लाहि अलैह कहते हैं अल्लाह तबारक व तआला इस आयत में इस बात की खबर दे रहा है कि अल्लाह राजी है इनसे। किन से राजी है? किन से राजी है? الاولون من السابقون الاولون من المهاجرين। मुहाजरीन में से वो मुहाजरीन जो साबिकीन अव्वलीन में से हैं, जो सबसे पहले पहले इस्लाम लेकर के आए, पहले हिजरत किए। والانصار और अंसार से अल्लाह तबारक व तआला राजी है। والذين اتبعوهم بإحسان سبحان الله। फिर अल्लाह ताला तीसरे तबके का नाम लिया, और जो लोग इनकी इत्तिबा करते हैं यानी मुहाजरीन और अंसार की जो इत्तिबा करते हैं एहसान के साथ, रजी अल्लाह अन्हुम व रज़ुअन, अल्लाह उनसे राजी है और वो अल्लाह से राजी हैं। वह आद्द लहुम जन्नत जन्नत इन तजरी तहतहा अल अनहारु खालिदीन फीहा अबदा, और अल्लाह ने उनके लिए ऐसे बागात तैयार किए हैं जिसके नीचे नहरें जारी रहेंगी, वो उसमें हमेशा रहेंगे। ज़ालिकल फौज़ुल अज़ीम, ये बड़ी कामयाबी है, ये बड़ी कामयाबी है। सबसे पहले तीन तबकों का इसमें नाम है। पहला जो तबका है साबिकीन अव्वलीन मिनल मुहाजरीन, इसके बारे में कई बातें कही गई हैं। अव्वल जो मुहाजरीन हैं जिन्होंने शुरू में इस्लाम कबूल किया, या फिर ये कहते हैं जिन्होंने हिजरत किया, हिजरत से पहले के जो मुहाजरीन हैं, जो पहले फतेह मक्का से पहले के जो हैं, उसका भी तस्किरा किया जाता है। बहरहाल मुहाजिर सहाबा कराम का तस्किरा किया गया है। सुभान अल्लाह, मैं तुम्हारे सामने पढ़ना मुनासिब समझता हूँ। मोहम्मद बिन काब अल कुर्ज़ी कहते हैं मर्रा उमर बिन खत्ताब रज़ी अल्लाह अन्हु, हज़रत उमर बिन खत्ताब रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का गुजर एक आदमी से हुआ, यकरा वो ये आयत करीमा पढ़ रहा था। सुभान अल्लाह, कौन सी आयत करीमा? والسابقون الاولون من المهاجرين والانصار فاخذ عمر بيده فقال من اقراك هذا فقال ابي بن كعب فقال لا تفارقني حتى اذهب بك الي। حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ اس آدمی کو لے کر ابی بن کعب کے پاس گئے۔ حضرت عمر کو نہیں معلوم تھا۔ حضرت عمر نے ابی بن کعب سے پوچھا سمعتها من رسول اللہ قال سمعت۔ تو حضرت ابی نے کہا نعم، ہاں میں نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ سنا ہے۔ سبحان اللہ۔ میرے محترم دوستوں اور بزرگوں، इससे मुराद कौन है? कई बातें जिक्र की गई हैं। हमारे लिए जो है इसमें बेहतर चीज़ यह है, साबिकीन अव्वलीन में ये सारी बातें शामिल हैं जिसे अलग अलग अख़वाल में जिक्र किए गए हैं। हमारे लिए ज़रूरी यह है जो तीसरा तबका है वल्लज़ीन अत्तबअहुम बिहसान, जो लोग बाद में आने वाले लोग ये मुहाजिरीन की और अंसार की इत्तिबा करते हैं एहसान के साथ, अल्लाह तबारक व तआला उनसे राज़ी है। हम इसमें बन सकते हैं। क़यामत तक आने वाला हर मुसलमान अगर वो कामयाबी चाहता है, अल्लाह की रजामंदी चाहता है, सुभान अल्लाह, दुखूल जन्नत चाहता है, तो उसे चाहिए कि वो मुहाजिरीन और अंसार के तरीके पे चले। कुछ बातें मैंने नोट की हैं आप भाइयों के सामने बताने के लिए। सहाबा इकराम रिज़वानुल्लाह अलैहिम अजमाइन, इनका तरीका हमारे लिए कितना ज़रूरी है। पहली बात ये जहन में रखें मुअज़्ज़ज़ दोस्तों और बुज़ुर्गों, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उम्मत के बीच में दरमियान में जो वास्ता है वह सहाबा इकराम है। सुभान अल्लाह। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उम्मत के बीच का जो वास्ता है वो सहाबा हैं। मैंने इससे पहले आपके सामने कहा था अल्लाह तबारक व ताला ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पैदा फरमाया, फिर अल्लाह तबारक व ताला ने सबसे बेहतरीन दिलों को अल्लाह ने देखा, सबसे बेहतर जो दिल थे अल्लाह ने उनको मुंतखब किया अल्लाह के रसूल की सोहबत के लिए। अल्लाह अकबर, एक बात है। फिर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कुरान मजीद में इनकी बड़ी तारीफ की गई, खुद अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं खैरुल कुरूनी करनी, सबसे बेहतरीन जमाना मेरा जमाना है, सुम्मा लदीना यलूनहुम सुम्मा लदीना, मशहूर हदीस है। सुभान अल्लाह। फिर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक और हदीस है, अल्लाह के नबी फरमाते हैं ला तसुब्बु असहाबी, मेरे सहाबा को बुरा भला कभी नहीं बोलना।
सहाबा को कभी बुरा भला नहीं बोलना। फवल्लज़ी नफ्सी बियदिही लौ अन्न अहदकुम अन्फक़ मिथ्ला उहदिन ज़हबा, सुभान अल्लाह, कसम उस अल्लाह की जिसके हाथ में मेरी जान है, मेरी जान है, अगर तुम में से कोई शख्स उहद पहाड़ के बराबर भी सोना खर्च करे वो मेरे सहाबा के मुद या निसफ मुद के बराबर नहीं हो सकते। इस हदीस को मैंने इससे पहले भी तुम्हारे सामने कहा, सुभान अल्लाह। सहाबा सहाबा के अंदर फ़र्क है, फ़र्क मरातिब है। इमाम तहावी रहमतुल्लाहि अलैह अकीदे तहाविया के अंदर लिखते हैं, सहाबा के बारे में हमें क्या सोचना चाहिए, सहाबा के बारे में हमें क्या सोचना चाहिए। इमाम तहावी कहते हैं, नुहिब्बु असहाब रसूलिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हम मोहब्बत करते हैं असहाब रसूल से, वला नुफरितु फी हुब्बि अहद मिनहुम वला नतबर्रउ मिन अहद मिनहुम, और किसी को बढ़ाना, किसी को ये हम नहीं करते, इफराद से काम नहीं लेते हैं और किसी से बरात का भी इजहार नहीं करते हैं। वनुबगिज़ु मन युबगिज़ुहुम, जो सहाबा से नफरत करता है हम उससे नफरत करते हैं। व बिगैरिल खैर यज़्कुरुहुम, जो बगैर एहतराम के सहाबा का जिक्र करे हम उससे नफरत करते हैं। वला नज़्कुरुहुम इल्ला बिखैर, सहाबा इंसान थे, उनके बीच में आपस में लड़ाइयां हुई, झगड़े हुए, बहुत कुछ हुआ, मगर जब भी हम सहाबा का जिक्र करेंगे तो खैर के साथ करेंगे। अल्लाहु अकबर, उनकी गलतियों को कभी रिपीट कभी नहीं दिखाएंगे, सुभान अल्लाह। हुब्बुहुम दीन व ईमान व एहसान, सहाबा से मोहब्बत दीन है, सहाबा से मोहब्बत ईमान है, सहाबा से मोहब्बत एहसान है। अल्लाहु अकबर। व बुग़्ज़ुहुम कुफ्रुन व निफ़ाक़ुन व तुग़यान, और सहाबा से नफरत करना कुफ्र है, निफाक है, तुग़यान है। इससे बड़ा मैं क्या कहूँ, सहाबा की बड़ी अहमियत आज दोबारा मैं कहूँगा। अगर मुसलमानों को आपस में इत्तेहाद पैदा करना है तो मुसलमानों को चाहिए कि वह सहाबा के तरीके पर आ जाएँ। यह दूसरा मजमून है, पारा नंबर 11 के अंदर बड़ी अहमियत के साथ इस मजमून को बताया गया है। मैंने जैसे आपके सामने कहा, दो मस्जिदों का तस्किरा है आज के पारे में, दो मस्जिदों का तस्किरा है, एक मस्जिद ज़िरार है और दूसरी मस्जिद कुबा है। दोनों मस्जिदों का तस्किरा मैं पढ़ता हूं तुम्हारे सामने। वल्लज़ीन इत्तख़ज़ू मस्जिदन ज़िरारा व कुफ्रा व तफ़रीक़न बैनल मुमिनीन व इरसादन लिमन हारबल्लाह व रसूलहु मिन क़ब्ल व लयहलिफुन्ना इन अरदना इल्ला अल-हुस्ना वल्लाहु यशहदु इन्नहुम लकाज़िबून। और जिन लोगों ने मस्जिद बनाया ज़िरार, मस्जिद ज़िरार तकलीफ देने के लिए, वह कुफरा कुफर की बातें करने के लिए, तफरीक़न बैनल मुमिनीन मुसलमानों के बीच में तफरीका डालने के लिए, व इरसाद लिमन हारब अल्लाह व रसूलहु मिन क़ब्ल, जो अल्लाह और उसके रसूल का दुश्मन है उसके लिए जा पनाह देने के लिए, सुभान अल्लाह। व लयहलिफुन्ना इन अरदना इल्ला अल-हुस्ना, और वह कसम खाएंगे हमारा इरादा नेक है और अल्लाह गवाही देता है ये झूठ बक रहे हैं, वल्लाहु यशहदु इन्नहुम लकाज़िबून। ये कौन सी मस्जिद है? अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने कुछ लोग आए, सबब नुज़ूल हाज़िही आयात अल करीमा अन्नहु कान बिल मदीना क़ब्ल मक़दमी रसूलिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इलैहा रजुल मिन अल खज़रज युक़ालु लहु अबू आमिर अर राहिब व कान क़द तनसर फिल जाहिलिया व क़रा इल्म अहली अल किताब وكان فيه عبادة في الجاهلية وله شرف في الخزرج كبير فلما قدم رسول الله مهاجرا إلى المدينة واجتمع المسلمون عليه وصارت للإسلام كلمة عالية وأظهرهم الله يوم بدر سبحان الله یہ سارا واقعہ پیش کیا گیا ہے سارا واقعہ پیش اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ پورا لمبا واقعہ ہے میں لمبے واقعے میں نہیں جاؤں منافقین کی تاریخ اس میں بتائی گئی ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے آنے سے پہلے مدینہ منورہ میں एक आमिर एक आदमी था, उसका नाम अबू आमिर राहिब, उसके बारे में कहा जाता है, सुभान अल्लाह। उसको एक बहुत इज्जत थी उस शख्स को लोग, और एक रिवायत में ही आता है अब्दुल्ला बिन उबई के बारे में भी कहा जाता है कि लोग उसे सरदार बनाने वाले थे, सुभान अल्लाह। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आए, हक पहुँचा, सहाबा इकराम आपके अतराफ जमा हुए, सुभान अल्लाह, सहाबा इकराम अपने जमा हुए। यहाँ पर यह लफ्ज़ कहा जाता है तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बढ़ती हुई कामयाबी को देख कर इन लोगों को अंदर ही से अंदर घुटन होती थी, ये जंगों को भड़काने का काम करते थे। इन लोगों ने एक मस्जिद बनाई, वकान हादल फासिक कद हफरा हफायर फीमा बैन सफ़ैन फवका फी इहदाहिन रसूल, बहुत बहुत सारी बातें हैं, बहुत मैं पढ़ता जाऊंगा, वक्त गुजरता जाएगा, मुख्तसर आप भाइयों के सामने कह दूँ। इन लोगों ने एक मस्जिद बनाई मुनाफिकीन ने मिलकर, और मस्जिद जो बनाई इन लोगों ने, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से आकर खुद इन लोगों ने कहा, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप आइए और आने के बाद आप अपने हाथों से इस मस्जिद को शुरू कीजिए, सुभान अल्लाह। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जवाब ज़रा सुन लीजिएगा, इन्ना आला सफ़र वलाकिन इदा रजाना इंशाअल्लाह, अल्लाह के नबी ने क्या कहा,
हम सफर पे जा रहे हैं, तबूक की जंग को जा रहे थे, जब हम वापस आ जाएंगे तब इंशाअल्लाह देखेंगे। फलम्मा कफ़ला अलैहिस्सलाम, जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वापस आए, राजान इलल मदीनति मिन तबूक, तबूक से वापस आए और मदीना पहुंचने के लिए यौमुन औ यौमैन औ बाद यौम, सुभान अल्लाह, एक दिन बाकी था या फिर एक दिन का कुछ हिस्सा यानी आधा दिन के करीब करीब बाकी था, अल्लाह तबारक व तआला ने वही उतारी और ये आयत अल्लाह ने उतारी, सुभान अल्लाह। और अल्लाह ने कहा ये मस्जिद जो जिस नीयत से बनाई गई है वो नीयत सही नहीं है अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अल्लाह तबारक व तआला ने ये आयतें, अल्लज़ीन इत्तखदु मस्जिदन दिरारं व कुफ्रं व तफरीकं बैनल मुमिनीन व इरसादल लिमन हारा, ये सारी आयतें अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर उतार दी गई नबी, और साथ में अल्लाह तबारक व तआला ने ये कहा इस मस्जिद में आप नहीं जाएंगे, उस मस्जिद को तोड़ दिया गया। फिर उसके बाद अल्लाह ने उसके फौरन बाद आयत नंबर 108 में अल्लाह ने ये उतारा, ला तकुम फीही अबदा लमस्जिदुन उस्सिस अला तक्वा मिन अव्वल यौमिन अहक्कु अन तकूमा फी, आप उस मस्जिद में जाके नमाज पढ़िए जो रोज है अव्वल से, पहले दिन से जिसकी बुनियाद तकवे पे रखी गई है वो ज्यादा हकदार है कि आप वहां जाके नमाज पढ़ें। गौर करने की एक बात है यहां पर, आप भाइयों के सामने वो बताना मैं मुनासिब समझता हूं, गौर करने की बात है और वो बात ये है कि अल्लाह तबारक व ताला ने यहां पर मस्जिद के साथ साथ मस्जिद के मुसल्लियों का भी अल्लाह ने नाम लिया, सुभान अल्लाह। अल्लाह ने कहा फीही रिजाल युहिब्बून अन यततहहरू वल्लाहु युहिब्बुल मुत्तहिरीन, उस मस्जिद में ऐसे लोग हैं, ऐसे मुसल्ली हैं जिन्हें तहारत पसंद है, पाकी सफाई पसंद है और अल्लाह तबारक व ताला मोहब्बत करता है पाक साफ लोगों से। अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर। मोअज़्ज़िज़ दोस्तों और बुजुर्गों, आप सोच सकते हैं, अल्हम्दुलिल्लाह सोच सकते हैं, दो मस्जिदों का जिक्र है, एक मस्जिद ज़िरार जो तोड़ दी गई और दूसरी मस्जिद कुबा जिसकी तारीफ की गई, सुभान अल्लाह। इसके अंदर कुछ बातें मुझे आपके सामने बताकर बात आगे लेकर जाना है। पहली बात यह है उस्सी साल तकवा, अल्लाह गवाही दे रहा है मस्जिद को तामीर करने की गरज तकवा होनी चाहिए, लोगों की जरूरत होनी चाहिए। हमारा झगड़ा किसी से हो गया हमने मस्जिद बना दी, नहीं, मस्जिद अल्लाह की खातिर बनाई जाए, सुभान अल्लाह। दूसरी बात, इस मस्जिद की जो फजीलत है मैंने इससे पहले आपके सामने जिक्र कर दिया है, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया जो आदमी अपने घर से वजू बनाए और फिर जाकर दो रकत नमाज वो मस्जिद कुबा में पढ़े उसे मुकम्मल एक उम्रे का सवाब मिलेगा, अल्हम्दुलिल्लाह मुकम्मल एक उम्रे का सवाब मिलेगा, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पेश किया है इस मस्जिद के ताल्लुक से। और साथ में इस आयत से एक बात और ये निकाली जाती है, अल्लाह अकबर, मस्जिद का जिक्र आ रहा है कि उस मस्जिद में आदमी को नमाज पढ़ना चाहिए जहां के मुसल्ली भी सही हों, अल्लाह अकबर। इसलिए कि हम मुसल्लियों का जिक्र है, कहा अल्लाह ने उसमें ऐसे लोग हैं जो तहारत को पसंद करते हैं, जहां के मुसल्ली सुन्नत के मुताबिक नमाज पढ़ने पर उंगलियां उठाते हों, जो आदमी सुन्नत के मुताबिक नमाज पढ़ता है उसे ऐसे देखते हों कि कच्चा खा जाएंगे उसे, तो वहां क्यों भाई क्यों? अल्लाह के नबी ने फरमाया ऐसी सफ बनाओ जैसे फरिश्ते बनाते हैं, अल्लाह अकबर। वैसी सफ क्या है? तरासून। क्या माना है तरासून का? सीसा पिलाई हुई दीवार की तरह खड़े हो जाओ। साहबा के बारे में हजरत अबू इमाम अबू दाऊद रहमतुल्लाह अली ने हदीस को पेश किया है, कंधे से कंधा, घुटने से घुटना, टखने से टखना साहबा मिलाने की कोशिश करते थे। आज हम किसी से पैर लगाने की कोशिश करते हैं, नबी ने कहा नमाज में खड़ो बीच में दरमियान में जगह ना छोड़ो। सफ में अगर टेढ़ापन रहेगा तो फिर दिलों में टेढ़ापन बाकी रहेगा। अल्लाह के नबी ने फरमाया, ये मुसल्लियों की बात आ रही है इसलिए कह रहा हूं मैं, दिलों में टेढ़ापन बाकी रहेगा, रहता है एक एक कड़ी की जगह। आज बीमारी की वजह से लोगों ने फतवा दिया है ये अलग एक्सेप्शन में आता है, इसको आप मत लेकर जाइए उसमें, आम जो नमाजें होती हैं मैं उसकी बात कर रहा हूं। और आखिरी बात, जब मस्जिद का तस्किर आ रहा है आप लोगों से मैं ये कहना मुनासिब समझता हूं, मस्जिद के ताल्लुक से यहां पर एक लफ्ज है, अल्लाह अकबर। हजरत उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु बैठे हैं इस्लामी तारीख बनाने के लिए, सहाबा से मशवरा कर रहे हैं कि भाई इस्लामी तारीख बनाना है। इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह ने हदीस पेश किया है कि कैसे इस्लामी तारीख बनाई गई, सुभान अल्लाह। बाबू मन अर्रखत तारीख, बाब क्या है, टॉपिक ये है, बाबू मता अर्रखत तारीख, इस तरीके से भी एक बाब है, सुभान अल्लाह। हजरत उमर ने मशवरा लिया तो सहाबा ने कहा अल्लाह के नबी पैदा हुए उस दिन को बना लेते, किसी ने कहा मबास, जिस दिन अल्लाह के नबी नबी बने उस दिन को हम तारीख बना लेते हैं। अल्लाह के रसूल हजरत उमर ने मना किया, नहीं ये सब ठीक नहीं है,
इस कुरान की आयत से एक सहाबी ने दलील पकड़ी, कहा अल्लाह तबारक व तआला ने पहला दिन किसे कहा है? मस्जिद कुबा जब बनाई गई उसे खुद अल्लाह ने पहला दिन कहा है। जिसे अल्लाह ने पहला दिन कहा वहां से हम अपनी तारीख शुरू करते हैं, अल्लाहु अकबर। और मस्जिद कुबा हिजरत के बाद पहली मस्जिद बनाई गई, मस्जिद नबवी से पहले मस्जिद कुबा की तामीर की गई, सुभान अल्लाह। सहाबा ने इस आयत से तारीख ली है अल्हम्दुलिल्लाह। और इसमें एक इबरत की बात बोलकर बात आगे लेकर जाना मुनासिब समझता हूँ। इबरत की बात यह है, मस्जिद का जो किरदार है हमारी सोसाइटी में जो होना चाहिए वो किरदार आज नहीं है। करोड़ों की मस्जिदें तामीर होती हैं। अल्लाह के नबी ने फरमाया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ला तकूमु सआ हत्ता यतबाहा अन्नासु फिल मसाजिद। क़यामत उस वक्त तक नहीं आएगी जब तक के लोग मस्जिद बनाने में फ़ख्र नहीं करेंगे, अल्लाहु अकबर। लोग फ़ख्र करेंगे, हमारी लैंडमार्क है मस्जिद। जी हाँ, मस्जिद का झूमर ऐसा है, जबकि नबी ने फरमाया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मुझे मस्जिदों को इस तरीके से सजाने से मना किया गया है, बितशईदिल मसाजिद। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। ये अलामत क़यामत हैं, उसका उसे हक दो भाई। करोड़ों की मस्जिद है, पांच वक्त की नमाज के लिए खोले बंद कर दिए, खोले बंद कर दिए, खोले बंद कर दिए। मस्जिद उम्मत के दर्द को, उम्मत के मसलों को हल करने का सेंटर है, ये जहन में रखिएगा। मस्जिद उम्मत के हर मसले को हल करने का सेंटर मस्जिद है। ये किरदार नबी के जमाने में मस्जिद का था, आज होना चाहिए, सुभान अल्लाह। मस्जिद के अतराफ 100 घर हैं, 200 घर हैं, 300 घर हैं। लॉकडाउन की सूरत हाल में लोगों के पास खाने के लिए खाना नहीं जी, लोग परेशान हैं, परेशान हैं। रोज ताजा जो सुबह सुबह जाके कमा के लाया करते थे, आज उनकी जिंदगियां मफलूज हो चुकी हैं, बहुत परेशान हैं। मस्जिद का किरदार आज होना चाहिए था। हर मस्जिद के अतराफ जितने लोग हैं, मस्जिद इस कदर मजबूत हो कि उस मस्जिद में आने वाले मालदार हजरात से वो माल ले, और वहां के अतराफ में जो गरीब हैं उनकी कफालत करती मस्जिद आज, और अपना हक दिखाती मस्जिद, अल्हम्दुलिल्लाह। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मस्जिद को दारुल हुक्म, मस्जिद से फैसले हो रहे हैं, कोर्ट भी मस्जिद है, सारी चीजें मस्जिद हैं, अल्हम्दुलिल्लाह। मैं गुजारिश करता हूं मस्जिद का वो किरदार आज दोबारा लाने की जरूरत है, लेकर आइए। बात मस्जिद की आई है, कुछ बातें मैंने आप भाइयों के सामने कह दिया, सरसरी तौर पर कुछ बातें बोलकर आज का ये मजमून इंशाल्लाह तबारक व तआला हम खत्म करते हैं। पहली चीज जो अहमियत के साथ मुझे बयान करनी है, आयत नंबर 113, बड़ी अहम आयत करीमा है। माकान अली नबी والذین آمنوا أن يستغفروا للمشركين ولو كانوا أولي قربى من بعد ما تبين لهم أنهم أصحاب الجحيم। किसी नबी के लिए और किसी मुसलमान के लिए इस बात की परमिशन नहीं है, أن يستغفروا للمشركين, कि वो मुशरिकीन के लिए दुआए मगफिरत करे। أن يستغفروا للمشركين, मुशरिकीन के लिए मगफिरत की दुआ करे। ولو كانوا أولي قربى, गरचे कि वो उनके करीबी रिश्तेदार क्यों ना हो, बाद इसके कि यह वाजे हो गया है कि वो लोग जहन्नमी हैं, सुभान अल्लाह। आयत नंबर 113, ये आयत सबसे पहले किन के बारे में उतरी है, किन के बारे में अल्लाह तबारक व तआला ने इस आयत में कहा है? قال الامام احمد رحمه الله, इमाम अहमद रहमह अल्लाह और इमाम बुखारी रहमह अल्लाह और इमाम मुस्लिम रहमह अल्लाह, इन तीनों ने, ये तीनों मैं कह रहा हूं, इमाम अहमद रहमह अल्लाह और इमाम बुखारी रहमह अल्लाह और इमाम मुस्लिम रहमह अल्लाह, ये तरतीब याद रखिए। इमाम अहमद के शागिर्द इमाम बुखारी हैं और इमाम बुखारी के शागिर्द इमाम मुस्लिम है, ये तरतीब है। इमाम अहमद बिन हम्बल रहमतुल्लाह के शागिर्द इमाम बुखारी हैं, इमाम बुखारी ने उनसे इल्म हासिल किया है, और इमाम बुखारी सुभान अल्लाह, इमाम बुखारी के शागिर्द इमाम मुस्लिम है। ये तीनों जो हदीस के इमाम हैं, एक रिवायत बयान करते हैं इस आयत की रोशनी में। قال الامام احمد, इमाम अहमद अहमद बिन हम्बल कहते हैं, हद्दसना अब्दुल रज्जाक, हद्दसना मुअमर, हद्द अन الزهري عن ابن المسيب عن أبيه قال لما حضرت, سبحان الله। इमाम अहमद बिन हम्बल रहमतुल्लाह की रिवायत है, सईद बिन मुसय्यिब अपने वालिद से रिवायत करते हैं, قال لما حضرت ابا طالب الوفات, अबू तालिब वफात का वक्त आ गया, अल्लाह के नबी के चचा का वफात का वक्त, دخل عليه النبي صلى الله عليه وسلم, अल्लाह के रसूल सल्लम दौड़े चले अपने चचा के पास, وعنده ابو جهل وعبد الله بن ابي اميه, ये नाम मत भूलिएगा, और दो आदमी वहां पहले से खड़े थे, एक का नाम अबू जहल और दूसरे का नाम अब्दुल्ला बिन नबी उमैया। अल्लाह के नबी गए, अल्लाह के नबी ने कहा, अय अम्मी, अय मेरे चचा जान, कुल ला इलाहा इल्लल्लाह कलिमतन उहाज्जुलक बिहा इंदल्लाह, अय मेरे चचा जान ला इलाहा इल्लल्लाह पढ़िए, एक ऐसा कलीमा मैं अल्लाह तबारक व तआला के पास इसके जरिए से तुम्हारे, मैं अल्लाह के पास झगड़ा करूंगा, पढ़िए आप ला इलाहा इल्लल्लाह पढ़िए।
سبحان اللہ. فقال ابو جہل و عبداللہ بن ابی امیہ, ابو جہل اور عبداللہ بن ابی امیہ دو کافر وہاں پہلے سے کھڑے تھے, وہ بار بار کہ یا ابا طالب اترغب عن ملت عبد المطلب فلم یزال یکلمانہ, یہ لفظ پر غور کیجئے بخاری اور مسلم کا, مسلسل کہہ رہے تھے, کنٹینیو یہ کہہ رہے تھے, اترغب عن ملت عبد المطلب فلم یزال یکلمانہ, کنٹینیو یہ کہہ رہے تھے, حتی قال آخر شیء کلمہم بہ, یہاں تک کہ آخری لفظ جو ابو طالب کی زبان سے نکلا, علی ملت عبد المطلب, میرے باپ عبد المطلب کے طریقے پر میں مر رہا ہوں, سبحان اللہ. فقال النبی صلی اللہ علیہ وسلم, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس موقع پر کہا, لا استغفرن لك ما لم انہا عنی, میں مسلسل آپ کے لیے مغفرت کی دعا کرتا رہوں گا جب تک کہ اللہ مجھے منع نہ کرے, سبحان اللہ. اللہ نے یہ آیت اتار دی, امام بخاری اور امام مسلم امام احمد بن حنبل کہتے ہیں اللہ نے یہ آیت اتاری, کسی نبی کے لیے اور کسی مسلمان کے لیے درست نہیں ہے کہ وہ کسی مشرق کے لیے مغفرت کی دعا کرے گرچہ کہ وہ قریبی رشتہ دار کیوں نہ ہو, سبحان اللہ سبحان اللہ. معزز دوستوں بزرگوں, بہت بڑی بات ہے, بہت بڑی بات ہے. میں حدیث کا نمبر کہتا ہوں, کسی کو غصہ آ جاتا ہے, الگ الگ مسلک والے لوگ الگ الگ باتیں کہتے ہیں, 4670 پر 5 بخاری حدیث کا نمبر ہے, مسلم 20 پر 4 نمبر کی حدیث ہے, سبحان اللہ. ایک اور حدیث ہے, سبحان اللہ, یہ بھی صحیح حدیث ہے اور اس کو بھی امام احمد بن حنبل رحمہ اللہ نے ذکر کیا ہے. حدیث یہ ہے, کسی نے اگر عن علی رضی اللہ عنہ قال سمعت رجلا استغفر لی ابوائی, حضرت علی سے یہ حدیث مروی ہے, وہ کہتے ہیں میں نے ایک آدمی کو سنا اپنے ماں باپ کے لیے مغفرت کی دعا کر رہا تھا, وہما مشرکان, حالانکہ وہ دونوں کے دونوں شرک کی حالت میں مرے تھے. فقلتو, حضرت علی کہتے ہیں میں نے پوچھا, استغفر الرجل لابویہ وہما مشرکان, سبحان اللہ, کیا آدمی مغفرت کی دعا کر سکتا ہے اپنے ماں باپ کے لیے حالانکہ وہ دونوں کے دونوں مشرک ہیں؟ فقال اولم استغفر ابراہیم لابیہ فذکرت ذلک للنبی صلی اللہ علیہ وسلم, تو جواب دیا گیا, تو اس وہ حضرت علی نے اس آدمی سے سوال کیا, وہ صحابی سے, وہ صحابی نے حضرت علی کو جواب دیا, کیا ابراہیم نے اپنے باپ کے لیے دعا نہیں کی؟ تو حضرت علی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آ کر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا کہ میں نے ایسا واقعہ میرے ساتھ پیش آیا ہے, یہ آیت کریمہ اتری, سبحان اللہ. یہ آیت ہے, یہ بھی اس کی ایک روایت کے لیے اس کو بھی بتایا جاتا ہے, سبحان اللہ. اور بہت ساری باتیں, بہت ساری روایتیں اس میں پیش کی جاتی ہیں. ہمارے لیے عبرت کیا ہے, ہمارے لیے اس میں عبرت کیا ہے؟ ہمارے لیے عبرت یہ ہے, وقت رہتے رشتہ داروں پر محنت کیجیے, وقت رہتے رشتہ داروں کو سمجھائیے, شرک سے بچنے کی کوشش بچانے کی کوشش کیجیے, ان کے لیے دعا کیجیے, اس لیے کہ رشتہ دار بھی ہوں, سبحان اللہ. اور بہت ساری حدیثیں ہیں میرے سامنے, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اپنی امی کی قبر کے پاس گئے, وہ بھی حدیث یہاں موجود ہے, وہ بھی حدیث وہاں یہاں پر موجود ہے, سبحان اللہ. کیا واقعہ پیش آیا, اس کو بھی کہہ دیا گیا, میں ذرا سا پڑھ دیتا ہوں تمہارے سامنے, اس کو بھی پڑھ دیتا ہوں وقت انشاءاللہ لے کر کے. ابن مسعود کہتے ہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایک دن نکلے, ہم بھی آپ کے پیچھے تھے, فجا حتی جلس الی قبر منہا, یہ قبر کے پاس آپ بیٹھے, فناجاہ طویلا, آپ نے بہت لمبا مناجات کیا, پھر بہت روئے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم. پوچھا گیا کیوں رو رہے ہیں, ان القبر الذی جلست عندہ قبر آمینہ, اللہ کے نبی نے کہا جس قبر پر میں بیٹھا تھا وہ آمینہ میری ماں کی قبر ہے. وَإِنِّي اسْتَأْذَنْتُ رَبِّي فِي زِيَارَتِهَا فَأَذِنَ لِي, میں نے اللہ سے میں نے پرمیشن چاہی اس کی زیارت کے لیے, تو اللہ نے مجھے زیارت کی پرمیشن دی, سبحان اللہ. صحیح مسلم کی ایک حدیث میں ایسی ہے, پھر میں نے اللہ تبارک و تعالیٰ سے پوچھا کیا میں اس کے لیے دعا کر سکتا ہوں, اللہ تبارک و تعالیٰ نے منع کر دیا. اللہ اکبر, اللہ اکبر. اس لیے میں آپ بھائیوں سے گزارش کرنا چاہتا ہوں, معزز دوستوں بزرگوں, بہت اہم مسئلہ ہے. آدمی چلا جاتا ہے, اس کے بعد دعا کرنا بھی ہمارے لیے ممکن نہیں ہوتا. وقت رہتے ہوئے دعوت کا کام کیجئے, ان کے لیے دنیا میں دعا کیجئے, اللہ تعالیٰ ان کو ہدایت پر لے کر آئے. آخری بات آج کے درس کی, اس لیے کہ وقت کافی ہوتا چلا ہے, اس کے ساتھ یہ چیز میں ختم کر لیتا ہوں. وہ بات یہ ہے, ولی کس کو کہتے ہیں, آئندہ اس کا تذکرہ کم آنے والا ہے, اگر آئندہ تذکرہ آتا تو میں آج ہی اس کو ختم کر دیتا. ولی کس کو کہتے ہیں, اس کے ساتھ آج کا یہ ٹاپک انشاءاللہ تبارک و تعالیٰ ہم ختم کریں گے. ولی کے لیے کچھ باتیں, آیت نمبر 60 پر 2, 60 پر 3 اور 60 پر 4, ان تین آیتوں کے اندر ولی کے تعلق سے کچھ باتیں کہی گئی ہیں. الا ان اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا هم يحزنون
الذين آمنوا وكانوا يتقون لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة لا تبديل لكلمات الله ذلك هو الفوز العظيم. سب سے پہلی چیز ولی کے تعلق سے بیان کیا گیا ہے، بے شک خبردار اللہ کے ولی وہ ہوتے ہیں، لا خوف علیہم ولا هم يحزنون، نہ انہیں کبھی خوف ہوتا ہے نہ کبھی انہیں غم ہوتا ہے. الذين آمنوا وكانوا يتقون، سبحان اللہ، جو ایمان لے کر کے آتے ہیں اور وہ متقی ہوتے ہیں، سبحان اللہ. لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة، ان کے لیے خوشخبری ہے دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی. لا تبدیل لکلمات اللہ، یہ ایسے کلمات ہیں جس میں تبدیلی نہیں ہو سکتی، یہی بڑی کامیابی ہے. بڑا مسئلہ ہے، انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کے تعلق سے بہت اہم مسئلہ ہے. اور کچھ لوگ یہ بھی کہتے ہیں کہ لوگ انبیاء کو نہیں مانتے، بزرگان دین کو نہیں مانتے، یہ بار بار ہمارے بارے میں کہا جاتا ہے. انبیاء کو نہیں مانتے، اللہ معاف کیجئے، اولیاء کو نہیں مانتے، بزرگان دین کو نہیں مانتے، یہ کہا جاتا. آج میں آپ کے سامنے اس آیت کی روشنی میں، جو سورہ یونس کی آیت کریمہ ہے، کچھ احادیث یقیناً اللہ کے جو اولیاء ہوتے ہیں ان کے بارے میں قرآن اور حدیث میں کیا کہا گیا ہے، پہلے میں یہ پڑھ دیتا ہوں. پہلے قرآن کے اندر کہا گیا کبھی ان کو خوف نہیں ہوتا، خوف مستقبل میں ہوتا ہے، فیوچر، کبھی خوف نہیں ہوتا، کیا ہوگا دیکھا جائے گا، اور گزرے ہوئے کا کبھی غم نہیں ہوتا. ایمان مضبوط ہوتا ہے، تقوی مضبوط ہوتا ہے، ان کے بارے میں کہا گیا لہم البشرا فی الحیات الدنیا وفی الآخرہ، ان کے لیے خوشخبری ہے دنیا اور آخرت کے اندر. سبحان اللہ، دنیا میں ان کے لیے خوشخبری کب ہے؟ سبحان اللہ، یہ کہتے ہیں کہ جس وقت فرشتے سامنے آئیں گے دنیا میں ان کی جان نکالنے کے لیے، اللہ اکبر، ان کو خوشخبری دیں گے، خود فرشتے ان کو خوشخبری دیں گے. بہت بڑی بات ہے ولی کے لیے. کچھ احادیث، یہ قرآن کی آیت میں نے پڑھی، کچھ احادیث آپ بھائیوں کے سامنے میں پڑھنا مناسب سمجھتا ہوں. احادیث صحیح ہیں، صحیح کتابوں میں موجود ہیں. ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ راوی حدیث ہیں، قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ان من عباد اللہ عبادا، اللہ کے بندوں میں سے کچھ بندے ایسے ہیں، انبیاء اور شہداء ان سے رشک کرتے ہیں. اللہ کے نبی نے جب یہ کہا، صحابہ نے نبی سے پوچھا، من ہم یا رسول اللہ، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، یہ کون ہیں؟ لعلنا نحبهم، تاکہ ہم ان سے محبت کریں. صحابہ نے کہا ہے ہم محبت کرنا چاہتے ہیں ان سے. سبحان اللہ، اولیاء کے بارے میں یہ حدیث اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے پیش کی ہے، یہ ہمارا عقیدہ ہے اولیاء کے بارے میں، ہم یہ عقیدہ رکھتے ہیں اولیاء کے بارے میں. تو نبی نے کہا، ہم قوم تحابوا فی اللہ من غیر اموال ولا انصاب. سبحان اللہ، وہ لوگ ہیں جو اللہ کے لیے محبت کرتے ہیں، مال کی بنیاد پر یا رشتہ داری کی بنیاد پر نہیں. سمجھ رہے ہیں؟ رشتہ داری کی بنیاد پر تو کوئی بھی محبت کرتا ہے، یہ میرا بھائی ہے، میرا بیٹا ہے، میری ماں ہے، میرے باپ ہیں. مال کی بنیاد پر بھی محبت کرنے والے بہت ہیں، اچھے اچھے محبت کرتے ہیں. نبی نے دوسرا لفظ کہا، وجوہہم نور علی منابر من نور، ان کے چہرے نور کے، ان کے چہروں پر نور ہوگا اور وہ نور کے ممبروں پر ہوں گے. سبحان اللہ، قیامت میں اللہ ان کے لیے نور کے ممبر بنائے گا. لا يخافون اذا خاف الناس، ساری دنیا جب ڈر رہی ہوگی ان پر ڈر کے آثار نہیں ہوں گے. ولا يحزنون اذا حزن الناس، جب لوگ غم کر رہے ہوں گے، ایسا کر لیتے تو ایسا ہوتا، یہ کر لیتا تو، یہ کبھی غم نہیں کریں گے. ثم قرأ، پھر خود اللہ کے نبی نے یہ آیت پڑھی، خود اللہ کے نبی نے یہ آیت پڑھی، الا ان اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا هم يحزنون، خبردار یہ اللہ کے اولیاء ہیں، ان پر ان کو کبھی خوف بھی نہیں ہوگا، کبھی غم بھی نہیں ہوگا. اخرجہ ابن جریر والنسائی وابن حبان، اتنے لوگوں نے اس کو بیان کیا ہے. والحدیث صحیح بشواہدہ، حدیث صحیح ہے اپنی شواہد کی بنیاد پر، یہ اس حدیث کا درجہ بیان کیا گیا ہے. معزز دوستوں، بہت بڑی فضیلت ہے اللہ کے ولیوں کی، اور اللہ کے ولی ہوتے ہیں. اب سوال یہ ہے، ولی ہیں کون؟ سبحان اللہ، سوال کیا ہے، ولی کون ہیں؟ ہمارا یہ عقیدہ ہے، اس امت کے سب سے بڑے ولی صحابہ اکرام ہیں. سبحان اللہ، اس امت کے سب سے بڑے ولی صحابہ اکرام ہیں. دوسری چیز ولی کے بارے میں کہتا ہوں، ولی کی پہچان کیا ہے؟ جو ایک سال تک پانی نہیں نہائے وہ ولی ہے؟ ہر جگہ سے بال کنگھی نہ کیے ہوئے ہوں، یہاں تک بال گر رہے ہوں، کسی اور دنیا میں جی رہا ہو، سبحان اللہ، آدھا ہوش میں ہو اور آدھا مدہوش ہو، ہمیشہ شراب میں، نشے میں، ایسے لوگ ولی ہوتے ہیں؟ ولی کی یہ پہچان ہے جس کے ہاتھ میں کٹورا ہوتا ہے وہ ولی ہے، یا پھر جو شعبدہ بازی دکھائے، آنکھوں کا دھوکہ ہو، جو جادوگری دکھائے وہ ولی ہے.
वली की पहचान अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि, इतने बड़े औलिया अल्लाह हैं, क्या इनकी यही पहचान है? सुभान अल्लाह। या फिर जो सर के ऊपर कपड़ा डाल के बैठ जाए और कहें हम दिल की नमाज पढ़ते हैं, खाना मुंह से खाते हैं पेट में खाते हैं, वो दिल का खाना नहीं खाते मगर नमाज दिल की पढ़ते हैं, ये अल्लाह के वली हैं। क्या पहचान है वली की, क्या पहचान है? बड़ी अहमियत से अल्लाह का कलाम सामने रखकर माह मुबारक के इस बड़े मुकद्दस महीने के अंदर बैठकर आप भाइयों के सामने के हर मोमिन मुत्तकी मुत्तबे सुन्नत अल्लाह का वली है। समझ रहे हैं आप मेरी बात, समझिएगा, हर मोमिन जिसका ईमान मजबूत हो, जो कभी शिरक नहीं करता हो, सुभान अल्लाह, और वो मुत्तकी हो, उसमें तकवा पाया जाता हो, अल्लाहु अकबर, उसकी जिंदगी में तकवा हो और वो मुत्तबे सुन्नत हो, वो अल्लाह के रसूल की सुन्नतों की इत्तिबा करने वाला हो, जो सुन्नतों का मजाक उड़ाने वाले, सुभान अल्लाह, मेरे नबी सबसे पाक थे, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बदन में जो पसीना आता था उस पसीने में भी खुशबू आती थी, अल्हम्दुलिल्लाह। जो सुन्नत की का मजाक उड़ाता हो, जो नमाज नहीं पढ़ता हो, ऐसा आदमी वली कैसा हो सकता है? आप मुझे ज़रा बताइएगा। इस ये वली की पहचान बयान की गई है, हर मोमिन वली बन सकता है इंशाअल्लाह ताला, हर मोमिन वली बन सकता है। आज जिन लोगों ने दुकान खोल के रखा है, दुकानें खोल के रखी हैं, विलायत की दुकानें हैं, किसकी? वलियों की दुकानें हैं। ये हमसे बड़ा वली है, वो उससे बड़ा वली है, इसके ज़रे शागिर्द हैं, उसके ज़रे शागिर्द हैं। दुकान न चमकाइए अल्लाह के लिए। कुरान की आयत करीमा, डरिए डरिए, यह आयत कहती है अल्लाह का वली क्या होता है, सुभान अल्लाह, वो ईमान उसका मजबूत होता है, तकवा उसका मजबूत होता है, उसके अंदर इत्तिबाए सुन्नत मजबूत होती है। जो आदमी अपने कदमों पर दूसरों को झुका ले, नबी ने कहा मेरे सामने मत झुको, अजमियों की तरह नबी के सामने हजरत मुआज गए, एक और सहाबी का भी नाम आता है, अल्लाह के नबी ने फरमाया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हजरत मुआज ने कहा भी, सुभान अल्लाह, मैं पढ़ूंगा इंशाअल्लाह सूरह यूसुफ की शरह करते हुए, जब हजरत यूसुफ को उनके भाइयों ने सजदा किया, सजदे का हुक्म वहां बताऊंगा मैं इंशाअल्लाह तबारक व तआला। जो अपने सामने सो जाते हैं लोग, लेट जाते हैं, वो सारे काम करते हैं जो अल्लाह के लिए करने चाहिए, उसके रसूल अल्लाह के लिए करने चाहिए, वो सारे काम वलियों के सामने होते हैं। अल्लाह तबारक व तआला उम्मत को हिदायत दे, अल्लाह तबारक व तआला सही लोगों को पहचानने के अल्लाह तबारक व तआला तौफीक अता फरमाए। इतनी बड़ी बड़ी आयतें हमसे गुजरती हैं, अल्लाह तबारक व तआला कुरान की इन आयतों पर अल्लाह हमें अमल करने की तौफीक अता फरमाए, अल्लाह हमें समझने की तौफीक अता फरमाए। आमीन व सल्लल्लाहु अलैहि नबी करीम। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।